children, I hope you all are good and fine, and I am also good. So today in the GK we are going to discuss chapter number 2, and the name of the chapter, oh very interesting, rainforest animals. When we are talking about the rainforest ना एकदम से दिमाग में क्या आता है? Amazon forest. Rainforests are those forests which receive the heaviest amount of rainfall. So tropical rainforests consist the richest variety of plants and animals. आप रेन फॉरेस्ट में देखोगे ना, सबसे ज़्यादा प्लांट्स और एनिमल्स की वैरायटी आपको यहीं मिलेगी. और मोस्ट ऑफ द रेन फॉरेस्ट आर फाउंड इन द साउथ अमेरिका, अफ्रीका एंड सदर्न ईस्ट एशिया. What we have to do in this exercise? रेन फॉरेस्ट आ गया, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स आ गए, बर्ड्स आ गए, तो हमें क्या करना है? हमें कंप्लीट करना है सेंटेंस बाय फिलिंग द ब्लैंक्स एंड नो मोर अबाउट समथिंग इंटरेस्टिंग एनिमल्स विच आर फाउंड इन द रेन फॉरेस्ट. तो इसका मतलब आइडेंटिफाई करो ये कौन से एनिमल्स और बर्ड्स हैं. लेट्स स्टार्ट. नंबर 1, द डैश इज द लेजिएस्ट मैमल. लेजिएस्ट का नाम आते ही हमारे दिमाग में क्या आता है? और ये अमेज़न के जंगलों में मिलते हैं. यस, सबसे लेजिएस्ट कौन होता है? ये देखो, प्यारा सा क्यूट सा स्लोथ. भाई ये इतना लेजी होता है ना, ऐसे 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 ये जो है अपना ट्री पे चलता है, चढ़ता है इस तरीके से. सो ये है हमारा स्लॉथ, इसलिए हम कहते हैं वेरी स्लो स्पीड, बट बहुत ही क्यूट दिखता है. देन सेकेंड, द डैश इज द लार्जेस्ट ऑफ ऑल स्नेक्स एंड इट्स ऑल्सो फाउंड इन द अमेज़न रेन फॉरेस्ट. स्नेक आपको एक ही दिख रहा है और उस पर बहुत सारी मूवीज भी बनी है हॉलीवुड की सीरीज के अकॉर्डिंग. यस, मोस्ट डेंजरस है ये एनाकोंडा. सो हेयर वी विल राइट एनाकोंडा. A-N-A-C-O-N-D-A, anaconda. N-O-C-O-N-D-A. Now moving to the next, the third one. A dash is a big cat which is very skilled at catching the fish. ये एक big cat है और ये बहुत ही skilled है फिश को कैच करने में. अब देखो यहाँ पे बिग कैट जैसा आपको कौन नज़र आ रहा है? कोई नज़र आ रहा है बिग कैट जैसा? यस, जैगुआर. सो ये हमारा है जैगुआर, J-A-G-U-A-R, जैगुआर. नाउ मूविंग टू द फोर्थ, द डैश इज एन एम्फीबियन. व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट एम्फीबियन, इट मीन्स वो एनिमल जो है बोथ survive in water and on the land. ये amphibian है which is commonly found on trees of the rainforest. Amphibian आपको कौन दिख रहा है? Yes, green tree frog. आपको ये ना पेड़ों पे चिपके हुए मिल जाएगा रेन फॉरेस्ट में. So green, उसके बाद हम मेंशन करेंगे tree and then frog, F-R-O-G, frog. Now the fifth one, the dash are large size colorful parrots found in the rainforest of South America. Yes, colorful parrot, बहुत ही beautiful दिखते हैं. ये है macaw. So we will write here macaw, M-A-C-A-W-S. This is C, macaw. Now the next, the dash is the world's largest rodent and it has no tail and has partially webbed feet to help it to swim. Partially है, पूरे webbed feet आपको नज़र नहीं आएंगे. आप देखो partially webbed feet है और tail नहीं है इसकी. तो ये क्या है हमारा? ये है हमारा कैपिबारा, C-A-P-Y-B-A-R-A. Now the next, the dash is a relative of giraffe. ये हमारे जिराफ के रिलेटिव हैं और ये कहाँ मिलते हैं? कॉन्गो के रेन फॉरेस्ट में. ये है हमारा ओकापी, O-K-A-P-I, ओकापी. And the last, dash, the largest of all apes is found in the African rainforest.
सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट ऑफ ऑल एप्स कौन है ये हमारे? यस, गोरिल्ला. सो वी विल राइट GORILLA, gorilla. So that's end for the chapter. I hope you understand. Now it's your turn. Do the exercise carefully.